ले रही सिंपोली गिफ्ट लेगी। ये क्या गिफ्ट ऊपर दे रहा इसे देता मेरी बहन फूकने को देता तू। दीदी तुम बहुत अच्छी। हाँ बेटा मैं बहुत अच्छी। यो किसे दूं? ऐसा ही देता एक मिनट सुनिए ना देखो ये भैया ये तो पैसे ये लाइए तो रख दे भैया। वैसे दीदी चालाक बहुत हो तुम। ए चुप बैठी रहे। सिंपोली दिखाओ देख इसके डिब्बे में क्या था। हाँ भैया दिखाइए। देख कितने पैसे, 1 2 ये 3। हाय मेरा तो बीपी हाई हो गया। आई, ये दीदी क्या हो क्या? ये मर गई दीदी। दीदी क्या हो क्या?